अस्सलामुअलैकुम, क्या हाल है आप सबका। आई होप सब ठीक हैं, खुश हैं। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ। तो आप देख रहे हैं उस्मा नौरीन का किचन और आज यहाँ पे बहुत ही डिफरेंट सी कोई रेसिपी बनने जा रही है जी। तो ये बहुत ही ज़बरदस्त सी मैंने बनाए हैं। जो तरबूज़ है ना, जो आजकल के मौसम में बहुत ज़्यादा चल रहा है, तो उससे मैंने बनाए हैं ये मुरब्बा अशरफियाँ। तो ये बहुत ही ज़बरदस्त है। आप इसको बना के स्टोर भी कर सकते हैं, चाहें तो इसी तरह भी रख सकते हैं। और अब आजकल आइसक्रीम बनाएं, टूटी फ्रूटी केक बनाएं, और इसके अलावा जो है वो ज़र्दा पुलाव में डालने के लिए तो बहुत ही कमाल की ये जो है वो इसमें टिप्स एंड ट्रिक्स मैंने बताई हैं। तो बहुत इजी वे है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। और ये इजी सी रेसिपी यहाँ पे ये देखें जी, तरबूज काटने के बाद इसके जितने भी छिलके थे ना, ये सब मैंने अच्छी तरह धो के और साफ़ कर लिए हैं। अब इसके ऊपर जो हल्का हल्का ये रेड कलर का लगा हुआ है ना तरबूज के ऊपर, ये मैं उतार लूँगी। और फिर उसके बाद इनको छिलके उतार के तो छोटे छोटे पीसेस में काट लेते हैं। तो स्टार्ट करते हैं। फिर सबसे पहले आपने इनको ना एक बार दोबारा वॉश कर लेना है, क्योंकि देखें जो तरबूज जब हम खाते हैं ना तो सबके हाथों में लगते हैं, तो इस वजह से जो ज़रूरी है एक बार जो है आप उसको वॉश करके इस्तेमाल करें। अच्छा, उसके बाद आपने ना ये छिलका बहुत ऊपर से मोटा मोटा नहीं उतारना, पतला पतला सा छिलका उतारना, ताकि जो ग्रीन ग्रीन पार्ट है ना ये भी थोड़ा इसके साथ लगा रहे, क्योंकि इससे ना इसमें जान सी रहेगी और ये थोड़े से जो है ना वो सख्त बनेंगे। अगर ये सख्त ही होंगे तो इनकी जो है ना वो सही सही से ना नेक्स्ट आगे शेप आएगी। और ये जो ऊपर तरबूज का रेड वाला पार्ट है ना, ये आपने ज़रूर रिमूव कर देना है, क्योंकि ये बहुत नरम सा होता है, तो इस वजह से हमें इसकी ज़रूरत नहीं है। तो इसके अलावा अगर तरबूज की कोई भी रेसिपी आप बनाएं ना, तो फिर आप इसको ना भी रिमूव करें तो खैर है, लेकिन मुरब्बा अशरफी बनाने के लिए ज़रूरी है कि आपको जो हार्ड वाला पार्ट है ना वही यूज़ करना है। तो सारे जो है वो छिलके उतार लेते हैं और फिर उसके बाद मैं आपसे मिलती हूँ। तो यहाँ पर सारे छिलके मैंने उतार के साफ़ कर लिए, ये देखें जितने भी थे। अच्छा, ये एक बड़े साइज़ का तरबूज था और मैंने कोशिश की है कि सारे ही छिलके डालूँ, क्योंकि जब आप कोई ऐसी चीज़ बनाते हैं ना तो फिर आप थोड़ी बहुत नहीं बनाते, इतनी तो बनाएं कि 2-3 रेसिपीज़ में आप यूज़ कर सकें। तो मैंने कोशिश की है कि जितने भी छिलके थे ना अच्छे मोटे मोटे, वो सब मैंने यूज़ कर लिए हैं। अब आपने क्यूब्स काटते हुए भी ख्याल रखना है कि बहुत छोटा क्यूब आपने नहीं काटना, थोड़ा सा मोटा काटना है, क्योंकि जब हम इसको बना के रखते हैं ना तो उसके बाद अगर आप खुश करेंगे तो ये थोड़ा श्रिंक भी हो जाएगा। तो इस वजह से थोड़े मोटे मोटे टुकड़े काटने। अब जो मैंने काटे हैं ना, आप इससे भी मोटे काट सकते हैं। तो जितने मोटे काटेंगे ना उतने आपको नेक्स्ट आगे एंड में आसानी होगी। तो रेसिपी बनाने के बाद मुझे थोड़ा सा ये भी रियलाइज़ हुआ कि मुझे इससे भी मोटे काटने चाहिए थे। तो आप जब भी कोई काम करते हैं ना तो उसको करने के बाद ही आप थोड़ा उसको और सीखते हैं। तो ये टिप है मेरी आपके लिए, तो कोशिश करें कि आप इस साइज़ से भी थोड़े से मोटे ही पीस उतारें। तो बहरहाल जो है वो नेक्स्ट अगर आपने श्रिंक करने हैं ना, तो ये एक प्रॉपर साइज़ है और बेहतरीन जो है वो इसमें आपके एंड में बनकर तैयार हो जाएंगे। चलें जी, अब जब मैंने छिलके काटने शुरू किए थे ना, तो साथ ही मैंने एक स्टील के देगचे में पानी गर्म रख लिया था। ये देगचा मैंने अच्छा जो है ना वो इसमें क्योंकि ये जो छिलके मैंने काट के और क्यूब्स बनाए ना, ये कम से कम मेरे पास 3-4 कप के बराबर थे। तो मैंने 1 लीटर पानी डाल के ना तो इनको अब उबलने के लिए रखते हैं। यहाँ पे आप पानी जो है वो अच्छा खुला ही डालें, क्योंकि अच्छे से जो ये खुले से बॉयल हो जाए। आपने देखा कि ये कितने अच्छे से बॉयल हो रहे हैं। अब हमें ज़्यादा नहीं बॉयल करना है इनको, इस बात का भी आपने ख्याल रखना है। आप यहाँ पे इनको ये नहीं देखेंगे कि ये गल जाएँ तो हम उनको उतारें, बस 2 से 3 बॉयल आएँ, आप फ़ौरन इनको बाहर निकाल लें, क्योंकि जैसे ये पानी से बाहर निकलेंगे ना तो इनकी शेप जो है वो देखें कलर चेंज हो जाएगा। शेप तो उतनी रहेगी, लेकिन ये देखें ट्रांसपेरेंट से हो गए हैं। जैसे ही ये बाहर निकले हैं, देखा आपने, ये ट्रांसपेरेंट से हो गए हैं। अब उसी देगचे को हम दोबारा चूल्हे पर रख देते हैं और इसमें मैंने डाला है 1.5 कप पानी और 1.5 कप चीनी। आप चीनी अगर ज़्यादा छिलके हैं तो फिर आप उसके हिसाब से ज़्यादा डालें। मेरे पास 3 से 4 कप छिलके थे, तो मैंने उसके अंदर 1.5 कप चीनी डाला, यानी हाफ ऑफ चीनी डाल दें। चीनी डाल के उसको बस पकना रखना है। इतना सा पकाना है कि शीरा थोड़ा सा बन जाए, बहुत ज़्यादा इसको जो है वो हमने कोई गाढ़ा छड़ा नहीं करना। बहुत ही आसान सी टिप है, घर में आप साफ़ सुथरी ऐसी चीज़ें बना सकते हैं। शौक़ भी होता है बच्चियों को, तो ज़रूर जो है वो ये काम ऐसे करने चाहिए। एक तो दिल लगा रहता है, इतना बड़ा दिन है, आराम से भी गुजर जाता है, और ऐसे छोटे छोटे काम करने से जो है वो अच्छा जो है वो टाइम भी पास हो जाता है और आपका जो है वो काम भी अच्छा सा हो जाता है। तो ये कोई इतनी मुश्किल रेसिपी नहीं है, कोई भी इसको बना सकता है। तो ये देखें, अब मैंने हाथ लगाया ना तो शीरा हल्का हल्का चिपक रहा है हाथों को, तो बस इस स्टेज पे आपने इसको उतार लेना है। इसको पकाने में भी बस शीरे के अंदर जब मैंने पकाया ना तो सिर्फ 5 से 7 मिनट लगे हैं, बस इससे ज़्यादा आपने नहीं पकाना, क्योंकि जितने ज़्यादा ये गल जाएंगे ना फिर उतना आपको जो है वो श्रिंक करने में मुश्किल होगी। तो यहाँ पे मैं सारे जो है वो इनको मैं निकाल लेती हूँ। और शीरा देखिए मैंने नहीं निकाला, इस वजह से कि शीरे की मुझे ज़रूरत नहीं है। अगर आप शीरा इसको जो है ना
डिस्ट्रॉय कर देंगे तो फिर ये ज़ाया ही होगा। इस वजह से बेहतर ये है कि आप इसको ठंडा करके रख लें, किसी शरबत वगैरह में इस्तेमाल कर लें, किसी मीठे में इस्तेमाल कर लें, तो ज़ाया करने की बिल्कुल भी कोई ज़रूरत नहीं है। अब जितने भी मैंने जो ये क्यूब्स निकाल के रखे हैं ना, इन सब को मैं 4 जो है वो प्यालों में डिवाइड कर देती हूँ। 4 में मैंने इस वजह से डिवाइड करना है कि कलर तो मेरे पास 3 हैं, लेकिन जो चौथा है ना वो उसको मैं ऐसे सेम इसी कलर में रहने दूँगी, तो वो भी इनके साथ मिक्स होकर बड़ा अच्छा-सा लगेगा। अब एक में हम डाल देते हैं ग्रीन कलर। अच्छा, कलर डालते हुए ना आपने ज़रा कंजूसी सी नहीं करनी, अच्छा सा कलर डालें। जितना अच्छा कलर डालेंगे ना उतना इनका प्यारा सा कलर आएगा। तो मैंने एक बार कलर डाला था, मुझे थोड़ा-थोड़ा कम लगा, फिर मैंने उसके बाद दोबारा इसमें डाल दिया। लेकिन आपने इस बात का ख्याल रखना है कि जितने भी कलर डालने हैं उनके लिए अलग-अलग चम्मच आपने यूज़ करनी है। तो यहाँ देखें कितने ही प्यारे ये लग रहे हैं। अब ये बहुत ही ज़बरदस्त यहाँ पे टूटी फ्रूटी जो है ना वो कंप्लीट तौर पर तैयार हो चुकी है। अब एक स्टेप मैं इसका और करूँगी। वैसे आप चाहें तो इसी स्टेज पर इसको स्टोर कर सकते हैं। इनको अच्छे से किसी जो है वो डब्बे में डालें, चारों को मिक्स कर लें या अलग-अलग ऐसे एक साथ भी डाल दें तो कोई मसला नहीं। जिस भी हमने रेसिपी में डालना है इनको साथ ही डालना होता है। तो अगर छोटे-छोटे आपके पास ट्रांसपेरेंट से वो हैं बाउल से जो कि डिस्पोजेबल मिलते हैं, तो आप हर एक को अलग-अलग भी डाल सकते हैं। तो अभी जो है मैंने इस वक्त इस रेसिपी में मैंने ये किया है कि इन सब को जो है वो जो स्टील की ट्रे होती है ना उसके अंदर फैला दिया है। कोई भी सिल्वर का देगचे का ढक्कन ले लें, कोई स्टील की ट्रे ले लें, क्योंकि मुझे इनको सुखाना था। अब ये जो ऑप्शनल है सुखाना ज़रूरी नहीं है। आप चाहें तो इनको सेम इसी स्टेज पर भी स्टोर कर सकते हैं। उसके लिए ज़रूरी है कि आप इनको फ्रीज़ कर दें, क्योंकि ये फिर ज़्यादा अरसा फ्रिज में नहीं रहेंगे। हाँ, अगर आपने 1 हफ़्ते के अंदर इस्तेमाल करने हैं या किसी रेसिपी में डालने हैं तो फिर तो आप इसको 1 हफ़्ता फ्रिज में रख सकते हैं। लेकिन बेहतर यही है कि अगर लंबा अरसा रखना है तो फिर फ्रीज़र में रखें। लेकिन मैंने इनको सुखाना था, तो इसके लिए ये ज़रूरी है कि आप कोई बड़ी ट्रे ले लें, कोई बड़े देगचे का ढक्कन ले लें, उसके ऊपर इनको डाल लें। और आजकल बहुत ही तेज़ धूप है, आपको पता है कि बाहर निकलना भी मुश्किल हो गया, तो ये 1 घंटा आप इसको धूप में रखें तो ये बड़े ईज़िली जो है ना वो फटाफट सूख के जो है ना ऐसे क्रंची से हो जाएंगे। तो यहाँ जो मैं इनको देगचे के ढक्कन पे और एक ट्रे में मैंने डाल लिया है। बिल्कुल आपने अलग-अलग करके डालना है। और यहाँ देखें मैंने इनको रख दिया अब धूप में। तो 1 घंटा अब ये इजीली धूप में पड़े रहेंगे। उसके बाद मैंने इनको छेड़ा नहीं था, ला के फिर मैंने नीचे पंखे के नीचे रख दिया था। तो पंखे के नीचे पड़े रहने से जो इनकी थोड़ी बहुत कसर थी ना वो भी ख़त्म हो गई। और अब जो है वो मैं इनको करती हूँ यहाँ से रिमूव। देखिए मैंने ये जो है ना स्टील का चम्मच सा ले लिया, क्योंकि ये देखा इसके ऊपर चिपके हुए ना शीरे वाले थे, तो इस वजह से अगर स्टील की चम्मच से आप इसको उतारेंगे ना तो बड़े ईजीली उतर आएंगे। तो ये देखें जो लाइट कलर का ना ये भी कितना अच्छा लग रहा है, इसका भी अपना ये कलर है। तो लाइट येलो कलर मेरे पास नहीं था, तो फिर मैंने इसको ऐसे ही रहने दिया। आप कोई भी कलर आपके पास है तो आप उसको इस्तेमाल कर सकते हैं। तो अब भी आपको आवाज़ चेक करें, देखिए कितने ज़बरदस्त बनकर तैयार हुए हैं। तो जो दूसरे हैं उनको भी मैं रिमूव कर लेती हूँ और फिर मैं इन सबको कर लूँगी मिक्स, क्योंकि मैंने इनको एक बॉटल में डाल के रखना है। तो अलग अलग नहीं रखना, आप चाहें तो अलग अलग भी रख सकते हैं। तो ये देखें कितने ज़बरदस्त लग रहे हैं। इनको एक प्लेट में शिफ्ट कर लेते हैं। और माशाल्लाह से हमारी ज़बरदस्त सी टूटी फ्रूटी तैयार हो चुकी है। तो अब हम यहाँ पे एक जार ले लेते हैं। ये खुश्क करके मैंने रखा हुआ होता है, कोई भी चीज़ इसमें से ख़त्म हो ना तो साफ़ करके आप रख लें, जब भी ज़रूरत हो तो ऐसी कोई भी चीज़ आप डाल सकते हैं। तो मैंने जो इनको आगे नेक्स्ट इस्तेमाल करना है कोई ज़रदा रेसिपी वगैरह में या आइसक्रीम वगैरह में, वो भी मैं ज़रूर आपके साथ शेयर करूँगी। तो ये थी मेरी आज की ईज़ी सी आसान सी रेसिपी। तो इंशाल्लाह ज़रूर आपको पसंद आई होगी। तो आप लाइक ज़रूर कर दीजिएगा, यही आपकी सपोर्ट है मेरे लिए। तो मुझे दुआओं में याद रखिए और इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।